नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल आयुर्वेदिक उपचार में। आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में, परंतु वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली वीडियो आप तक तुरंत पहुँच सके। साथ ही आपसे अनुरोध है, कोई भी चिकित्सा लेने से पहले एक योग्य वैद्य या चिकित्सक की सलाह अवश्य ले लें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। खांसी होने पर पहला प्रयोग है 3 रत्ती 375 मिलीग्राम फुलाया हुआ सुहागा शहद के साथ रात्रि में लेने से अथवा मुनक्के एवं मिश्री को मुंह में रखकर चूसने से खांसी में लाभ होता है। दूसरा प्रयोग है 1 से 2 ग्राम मुलैठी एवं तुलसी का 5 से 10 मिलीलीटर रस मिलाकर शहद के साथ चाटने से अथवा 4-5 लौंग को भूनकर तुलसी के पत्तों के साथ लेने से सभी प्रकार की खांसी में लाभ होता है। तीसरा प्रयोग है 2 ग्राम काली मिर्च एवं 1.5 ग्राम मिश्री का चूर्ण अथवा शीतोलादी चूर्ण 1-1 ग्राम दिन में 3-4 बार शहद के साथ चाटने से खांसी में लाभ होता है। चौथा प्रयोग है पीपला मूल, सौंठ एवं बहेड़ा दल का चूर्ण बनाकर शहद में मिलाकर प्रतिदिन खाने से सर्दी कफ की खांसी मिटती है। पांचवा प्रयोग है हल्दी के टुकड़े को घी में सेक कर रात्रि को सोते समय मुंह में रखने से कफ सर्दी खांसी में फायदा होता है। कष्टदायक खांसी भी उससे कम होती है। साथ साथ हल्दी की धुएं का नस्य लेने से सर्दी और जुखाम तुरंत मिटते हैं। छठा प्रयोग है अनार की सूखी छाल आधा तोला बारीक कूटकर छानकर उसमें थोड़ा सा कपूर मिलाएं। यह चूर्ण दिन में 2 बार पानी के साथ मिलाकर पीने से भयंकर कष्टदायक खांसी मिटती है। सातवां प्रयोग है सर्दी जुखाम और खांसी में हल्दी नमक मिश्रित ताजे भुने हुए 1 मुट्ठी चने सुबह तथा रात्रि को सोते वक्त खाएं, किंतु उसके ऊपर पानी ना पिएं। भोजन में घी, दूध, शक्कर, गुड़ एवं खटाई का सेवन बंद कर दें। सर्दी खांसी वाले स्थायी मरीज के लिए यह एक सस्ता प्रयोग है। 8वां प्रयोग हल्दी नमक मिश्रित भुनी हुई अजवाइन को भोजन के पश्चात मुखवास के रूप में नित्य सेवन करने से सर्दी खांसी मिट जाती है। अजवाइन का धुआं लेना चाहिए। अजवाइन की पोटली से छाती का सेक करना चाहिए। मिठाई, खटाई एवं चिकनाई युक्त चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। गर्मी की खांसी में सौंफ एवं मिश्री का चूर्ण बारंबार मुंह में रखने से गर्मी की खांसी मिटती है। आशा करती हूँ कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।